firstly, welcome, Diwakar, you know. Okay, perfect. Diwakar, firstly, welcome. I want to know, you know, there's 1 week to release. On the 19th of April, LSD 2 is going to be there, you know. Everyone is loving the teaser. It's raw, it's dark, it's true. That is the crux of it. How are you feeling now as a director? I'm feeling like very nervous because when we saw Dose 1 and the Dose and the trailer, when we saw the trailer made and all that, then we said, shit, why didn't we do this before? And we went back to the film and did some tweaks and reapplied for just some creative changes. Because at the last moment, Ekta and I thought of certain things that we could change in LSD 2, and it's literally happening like a photo finish. My charting is soya nahi. So, you know, it's like crazy right now. Absolutely, I think social media, you know, it's all around us, and you know, everyone is loving it on social media, so I think that's a bonus in itself. You know? That I don't know about because I'm not on social media. I think that's the best part about him. He's not on social media, but he knows the truth and he's showing it us. So thank you for that. I think now, without any further ado, let's watch the trailer first. Are you guys all excited for the trailer? Absolutely. So let's have the trailer of LSD 2. Aapki awaaz kam nahi honi chahiye. Give it up. It is dark, but it is true. And trailer kaisa laga ek baar sab bata do. People on stage jinhone ye magic kiya hai. So again, I'd like to call firstly the director Diwakar Banerjee on stage, and with them the wonderful cast Bonita Raj Purohit, Paritosh Tiwari, and Abhinav Singh. Everyone make some noise. I think this is what dhamakedar means, and firstly, congratulations everyone. Thank you so much. Sir, Diwakar sir, my first question has to be to you. You know, you watched the trailer, you watched the response here. It is, again, as I said, it is dark, it is raw. You've chosen the theme of, you know, matlab social media and uska, you know, all the impacts around it. Ye pehle to theme kahan se aaya, and how do you achieve this authenticity to it, sir? The theme came from me and Prateek Vats and Shubham. These two writers were story ke, unke stories the story. And the energy to do the film came from Ekta, whose idea it was to suddenly call me up one day and say, okay, let's do it, there's enough time has gone by. Absolutely. I think the work shows and the effort shows. So give it up for Diwakar Banerjee, everyone. Bonita, firstly, congratulations, because you are the first trans woman who's played a lead in a Hindi film. So I think you should have applause and congratulations for that. Bonita, how do you see this journey? Ko kaise dekhte ho? Because, you know, we've seen the character intros. Usme dikh raha, you know that you started with a job of 10 to 15,000. You are now on stage launching the trailer of your film in front of these media, you know, and the fans. It is a huge thing. I want to know about your journey. क्रेजी मेरे लिए बहुत ही इतना बहुत ही ह्यूज ट्रांसफॉर्मेशन रहा है मेरी जिंदगी में जहाँ मैं एक गांव में मैं जब थी छोटे से गांव में आई हैड लाइक आई फेल्ट लाइक ऐसा सपना तो मेरा कभी भी सच हो ही नहीं सकता है और जब आप मेहनत करते हो व्हेन योर ड्रीम्स आर स्ट्रांग आई एम श्योर एनीबॉडी कैन अचीव देयर ड्रीम्स एंड यू नो फॉर मी टू नॉट इवन जस्ट फेस स्ट्रगल्स ऑफ माई इंटरनल डिस्फोरिया ऑल्सो लाइक डीलिंग विद सोसाइटी वो मेरे लिए बहुत ज़्यादा हैक्टिक रहा है कि मुझे लगता था कि मैं करियर पे तो ज़्यादा फोकस ना ही कर पाऊँगी क्योंकि मुझे बहुत सारी चीज़ों का रिटीन करना पड़ रहा है पर और मैं अपने सपने अपनी बहनों के जरिए सब जीती थी मेरी बहन एक्टिंग करेगी बहन मॉडलिंग करेगी क्योंकि मुझे लगता था कि मुझे तो कौन देगा मुझे तो कभी भी काम नहीं होने वाला भाई लीड रोल तो मतलब सोचो भी मत ऐसा तो कभी नहीं होने वाला है मुझे लगा था साइड रोल मिलेगा क्योंकि मैं
ऐसी चीजें इंस्पायर करती है मुझे. जब मैंने स्क्रीन पे ट्रांस रिप्रेजेंटेशन देखी मुझे थोड़ा एम्पावरमेंट मिला और मैंने शुरू किया. और वेरी मच आई एम ऑल्सो ग्रेटफुल फॉर माई ओन कम्युनिटी जिन्होंने बहुत काम किया है एंड दे काइंड ऑफ इन अ वे मेड अ पाथ फॉर मी टू बी स्ट्रांग एंड टू फाइंड माई ओन ट्रूथ. एंड आई एम वेरी वेरी ग्रेटफुल ऑफ यू नो द प्रोडक्शन दीपाकर सर यू नो कि आई एम हियर एंड दे फाउंड समथिंग इन मी दैट felt honest to the story and I'm very very proud to be channeling the character of Kullu because it tells a really realistic story of a majority of trans people who are facing so many things in their life and which is not even talked about very often. So I'm honored, privileged and so many things are going on in my head. So thank you so much everybody. Aap ek inspiration ho for everyone out there. क्योंकि जो आपने किया यू नो स्टैंडिंग हियर इन इटसेल्फ इज एन अचीवमेंट. तो आपको बहुत बहुत बधाई हो उसकी. गिव इट अप फॉर बोनीता एवरीवन. परितोष फर्स्टली मैं तो चौंक गया था कि आप एक फीमेल कैरेक्टर प्ले कर रहे हो पिक्चर में एंड द ट्रांसफॉर्मेशन लुक्स अनरियल कि जो आपने किरदार निभाया है. मुझे जानना है कि आपका फर्स्ट रिएक्शन क्या था व्हेन यू नो दीपाकर सर टोल्ड यू दैट यू आर प्लेइंग दिस कैरेक्टर एंड आपने क्या चैलेंजेस फेस किए इस रोल के अंदर. सो मुझे पहली दफा बोला गया कि जी दिस इज नूर यू गॉट नूर एज लाइक बहुत सारी चीजें चल रही थी दिमाग में यू नो कि कैसे करेंगे क्या करेंगे ये करेंगे वो करेंगे. बट देन आई पता नहीं मैं तो ट्रेलर देखा नहीं मैं तो पीछे था बट अभी देखना है. बट जो रियलिटी शोज हैं जो उसके अंदर क्या क्या चीजें चल रही हैं वो सभी देख के आई वाज लाइक वो ये क्या है यू नो. तो काफ़ी कुछ करना पड़ा काफ़ी मटेरियल्स देने पड़े सीखना पड़ा ये करना पड़ा. बट द ट्रांजिशन विच हैपन यू नो इन द फीमेल मोनिता हेल्प मी अलॉट इन दैट. सो शी वॉज देयर थ्रू आउट. मैं उसको दिन रात परेशान करता रहता था तो शी वॉज ऑलवेज देयर विद मी एंड देयर वाज रितेश देयर वाज राहुल स्वरूपा एवरीबॉडी टुगेदर. आई थिंक सब ने मिल के कुछ रितेश वाज आवर वर्कशॉप डायरेक्टर वी सोरली मिस्ड. Yes, yes. So I think हमने end end में सब मिलके कुछ ना कुछ मचाया है. मचाया या नहीं? मचाया. Yeah. अभिनव, you know, आप एक gamer का role कर रहे हो. You know this film is around social media. मतलब ये सब असली में हमारे हम you know हम सब देख रहे हैं. But it's Dimakar sir, you know, who's putting it on the big screen for the first time. आपका क्या प्रताप? Real life में भी हो gamer gamer खेलते रहते हो? बिल्कुल नहीं. Actually मैं एक्टर बनने से पहले आई वॉज अ स्पोर्ट्स मैन एंड आई वॉन्टेड टू परस्यू स्पोर्ट्स इन फर्दर इन माई लाइफ. बट एक्टिंग में कुछ है तो फिर सोशल मीडिया पे आना पड़ा गेम्स भी थोड़ी सी खेलनी पड़ी खिलानी पड़ी. तो क्या आपका क्या प्रेप था? बिकॉज यू नो आपने बोला कि आप पहले यू नो स्पोर्ट्स में थे. जब आपको पता चला यू नो गेमर का करना है एंड यू नो इतना इंटेंस है इतने इमोशंस है इतना रॉ है आपका क्या प्रेप था उसके लिए? मैं सोशल मीडिया यूज़ नहीं करता था. मुझे सोशल मीडिया के बारे में बहुत ज़्यादा नहीं पता था 2023 के मार्च तक. बट देन मैंने जैसे ही सोशल मीडिया ज्वाइन किया सोशल मीडिया के ऊपर फिल्म मिली एंड उसके बाद प्रेप के लिए मेरे पास रितेश सर जिसने ट्रेन किया था हमारा एक्टिंग कोच उन्होंने बहुत सारे रेफरेंसेस यूज़ किए थे एंड दीपाकर सर ऑल्सो मतलब उन्होंने भी काफ़ी ज़्यादा हेल्प की थी. एंड गेमिंग कहा गया था कि रियल में खेला तो रियल में खेल रहे थे गेम्स लाइफ में. अमेजिंग. So yeah, मतलब LSD, you know, it's a big franchise, you know, everyone knows it. 2010, it became a cult film. How was your experience working with the Dipankar Banerjee? Absolutely, we were all thrilled. I mean, I was personally completely thrilled. I'm like, Dipankar sir is good because the workshop itna intense raha hai hamare liye. 1.5 months ka workshop raha hai, aur usne like it was completely emotionally draining throughout the whole experience. You have to kind of live the character itna dino ke liye. तो लगा कि अगर वर्कशॉप इतना ज़्यादा हैक्टिक है तो सर के साथ काम करने लाइक तो भाई मतलब लगने वाली है हमारी. पर आई रिमेंबर फर्स्ट दिन हम लोग गए थे मैं बहुत ज़्यादा नर्वस थी और दो तीन टेक किए सर की लाइक ओके नेक्स्ट टेक. हम लोग आर वी श्योर लाइक हो गया सर बिकॉज मेरे को लगता था कि मैं और कर सकती हूँ और कर सकती हूँ. मैं हमेशा क्रिटिकल रही हूँ सर. बट इट इट वेंट रियली ग्रेट सर वॉज सो सो अमेजिंग टू मी एंड नेवर हैव आई फेल्ट प्रेशर्ड और स्ट्रेस्ड बाय एनी मीन्स यू नो एंड इट वॉज वेरी काम एंड कंपोज. आई एम सो ग्रेटफुल कि आई हैड सच एन एक्सपीरियंस. नो पॉइंट एट एनी टाइम ड्यूरिंग द शूट आई फेल्ट लाइक कि इट्स टू मच यू नो द सीन्स वर इंटेंस समटाइम्स आई वुड बी वेरी नर्वस बट आई नेवर फेल्ट प्रेशर फ्रॉम सर. सर गिव मी सच इनक्रेडिबल स्पेस टू
work on every scene, and I'm so grateful. But for that, we both have to thank Ritesh a lot. Absolutely. Because of beech mein khada hua tha dhaal mein. Absolutely. Ritesh sir has worked incredible on each of us. It's just like amazing work. So we should have a round of applause for Ritesh sir. Absolutely. Yeah, yeah, give it up for Ritesh sir. Ritesh sir. जिन्होंने वर्कशॉप्स ऐसे किए कि जब ये दिबाकर सर के पास गए कि हमको मिल गए, बोला अब तो वर्कशॉप्स में ये हुआ था, अब क्या होगा हमारे साथ. बट एब्सोल्युटली ग्रेट दिबाकर सर, यू नो एकता मैम एंड यू, यू नो इट्स अ डेडली कॉम्बो. फर्स्टली जब LSDB आई थी, डेडली कॉम्बो फिट इज राइट. या एग्जैक्टली, मतलब इट्स अ गुड वे, इट्स अ डेडली कॉम्बो. यू नो द वे यू शो, जो सच्चाई दिखाई है, यू नो यू आर नॉट शाइंग अवे फ्रॉम इट. And इतने emotions that you know these guys are having, you know the mental breakdowns, everything. आपका एकता मैम के साथ क्या conversation था, you know, because it's a pressure that LSD 1 was such a guy. उन्होंने क्या आपको बोला कि यार LSD 2 बनाना है, किस level पे ले जाएगी? ऐसे कुछ जब LSD 2 बनाने की बात आई थी तब तो किसी level की बात नहीं. उसके बाद हमने पहले सोचा कि कहानियाँ मिल जाए. तो कुछ कहानियाँ, कुछ अजीब कुछ थी शुरू में. एकता वॉज कन्विंस्ड अबाउट वन, मे बी नॉट कन्विंस्ड अबाउट दी अदर टू. देन प्रतीक और शुभम आ गए, उन्होंने बड़ी बड़ी अच्छी कहानियां आगे कर ली. तो फिर उसके बाद हम सबको जब तीनों कहानियां जब हमने सेट कर ली, उसके बाद स्क्रिप्ट करके, देन आफ्टर दैट एकता के साथ एक प्रोसेस चलता है मेरा कि वहां पे स्क्रिप्ट पढ़ के, नरेशन पढ़ के, क्या क्या चीजें हैं कोर मुद्दे की वो डिस्कस कर लेते हैं. फिर उसके हिसाब से अगर कुछ चेंजेस करने हो तो चेंजेस कर लेते हैं. फिर उसके बाद अगले स्टेप पे जाते हैं, फिर लड़ते हैं, फिर डिसाइड करते हैं, फिर आगे चलते हैं, फिर लड़ते हैं, फिर आगे चलते हैं, फिर लड़ते हैं, आगे चलते हैं, फिर लड़ते लड़ते आगे चलते चलते Amazing. I think give it up for Ekta Kapoor, everyone. I think a perfect producer, and I think we have a winner in our hands. 19th April, एक हफ्ते बाद LSD 2 in cinemas. ये लोग ने बहुत अच्छा काम किया, तो please देखिए. मैं तो और बोलता रहूंगा क्योंकि मुझे बहुत अच्छा लगा. बट आई थिंक लेट्स ओपन इट फॉर आवर लवली मीडिया पीपल हियर फॉर एनी क्वेश्चंस. तो कैन वी सी रेज योर हैंड्स एंड फिर माइक. हेलो, हाय, स्ट्रेट राइट, हाय, हाय द बकास, हाय द बकास सर, दिस इज कुणाल हियर फ्रॉम आई एम प्लेइंग बस. आई या होम हैव विजिबल. या एनीवे सर, आल्सो एज यू मेंशन इनिशियली, यू नो इट्स ऑलवेज बीन अ प्रॉब्लम विद सेंसरशिप, यू नो इवन LSD. बट द फनी थिंग इज दैट LSD बीइंग 14 इयर्स अगो was still as raw as it came out in theaters. But I think right now also the film is facing a little bit of censorship. Not issues per se, but maybe asking you to do cuts that you wouldn't agree with. So what's the kind of struggle in today's time where you probably would imagine it to be a much more, you know, seamless process, but it probably isn't. Is it something that infuriates you, or is this something that you can't be used to it now? Very surprisingly, LSD2, the censor experience was absolutely smooth. When we went in there, we had you know, applied for an adult certificate. So we only talked about what's possible and permissible in an adult certificate. And all they asked was that, you know, we mute the cuss words that relate to the mother and the sister. And then I said that, okay, then can I turn them towards the father? So then they said, no, I mean, I think you should keep the family out. So we have a particular class of expletives in the film. And another class of expletives were muted. And there's a lot of frontal nudity in the climax of the film that we had to blur out because you can't show frontal nudity in Indian films. Hello, hello. Hi, this is... Go ahead. Okay, thank you. Hello everyone, my name is Ayush and I'm from Bazooka Media. Mera sawal aap sabhi se, ye daur jahan par Article 370, Randeep Hooda sir ki Veer Savarkar, वहीं अभी राजकुमार राव सर की श्रीकांत जैसी फिल्म आ रही है. कहीं ना कहीं अभी हिंदी सिनेमा हमारे यंगस्टर्स को, हमारे दौर को कहीं ना कहीं कुछ मोटिवेशन करना चाहता है, कुछ ना कुछ एक प्रभाव डालना चाहता है. वहीं आप LSD2 लेकर आते हैं तो क्या लगता है आज का दौर, आज की पीढ़ी इसमें से क्या कुछ सीखेगी और इसमें से क्या कुछ नहीं सीखेगी, आपको क्या लगता है? मुझे तो कुछ नहीं सिखा रहा. आई एम अ वेरी बैड टीचर, मुझे कुछ नहीं सिखा. बट सर क्या लगता है आपको, जिस राह पर आप इस फिल्म को लेके जाना चाहते हैं वहां तक पहुंच पाएगी? मैं तो हिट की तरफ ले जाना चाहता हूँ, वहां तक पहुंचेगी नहीं मैं कैसे पता कर सकूं, मुझे नहीं पता. थैंक यू सो मच. इसके बाद ही परतोष, मेरा सवाल आपसे, मैं आपसे जानना चाहूंगा, जिस तरह किरदार आप निभा रहे हैं इस फिल्म में, क्या लगता है आपके आगे के करियर के लिए कहीं ना कहीं आपके लिए कुछ बाधाएं आ सकती है? नहीं, मुझे नहीं लगता. सो यू आर ओके विद योर कैरेक्टर? या, आई एम ओके विद द कैरेक्टर. क्योर, थैंक यू सो मच. थैंक यू. हाय, दिस इज प्रथम फ्रॉम द क्वेश्चन. क्योर ऑन योर फ्रंट.
My question is that throughout the trailer, what we see is a number game. Everybody is chasing numbers, numbers, itne aage, itne ghante mein, itne aage. Divakar, what is your take on numbers itself? Since you are an outsider, you're not on social media, what was the reference point for you? The question largely is, are numbers themselves in dirty, or the means that the young generation is adopting, the desperation behind it is dirty? What was your reading of the situation of the outsider, and what was the reference point? Well, I mean, it's a good question. I think hardly suitable for this kind of an environment, but I'll still try and answer. I think when I talk about numbers in the film, or when we talk about numbers in the film, we are talking about quantity, which means that value has become quantitative. Therefore, quality and quantity are two different things. So, we are looking at quantity and not quality. Kitna hai? Hum uski talash mein ja rahe hain. Kya hai? वो दिख नहीं रहा। तो कितने की मतलब जो कितने की जो चीज है, कितने के पीछे जो हम भागते हैं, as against क्या के पीछे भागना, तो वो ये कितनों का खेल है। वनिता, माइक माइक, राहुल यार फ्रॉम द फिल्मी चर्चा, मेरा सवाल आपसे ये था। छोड़ दो। क्या हुआ? पब्लिक की तरफ से नेगेटिव या पॉजिटिव वो पिक्चर कैसे परफॉर्म करती है उससे पता चलता है। लेकिन आजकल मेरे हिसाब से हम सब जिस चीज से डरते हैं वो है ट्रोल आर्मी। तो एकता जिसकी बात कर रही थी वो थी ट्रोल आर्मी। और हमारी फिल्म में ऐसा बहुत कुछ हो रहा है, एक बच्चे के साथ बहुत कुछ हो रहा है, कोई 17-18 साल के एक बच्चे के साथ कुछ हो रहा है कि एक पता नहीं मैं कुछ रिवील कर रहा हूँ कि नहीं, एक 13 साल के बच्चे का मर्डर हो रहा है, किसी के साथ बलात्कार हो रहा है, और कोई शो में अभी जैसे आपने देखा किसी को थप्पड़ मार रहा है। तो इस तरह की जो हरकतें होती हैं उसे हम बुरी हरकतें कहते हैं। तो बुरी चीज को दिखाने के वक्त कभी कभी ऐसा भी आता है कि तुमने बुरा क्यों दिखाया, तो फिर हमें पूछना पड़ता है, मैंने थोड़ी अपने दिमाग से सोच के कुछ दिखाया है, जो हो रहा है वही दिखाया। फिर पता चलता है कि नहीं नहीं, जो बुरा हो रहा है वो तो दिखा नहीं सकते, इसीलिए एकता डरते हैं। आप अगर पता चल जाए और एक्सपेक्टेशंस ठीक रख के आए तो अच्छा ही होगा, नहीं तो फिर छक्के से फिल्म निकल जाएगी। छोटी भी मतलब ज्यादा लंबी कोई बहुत बड़ी कुछ घुमाओ फिराओ फिल्म है नहीं, एकदम डायरेक्ट अटैक करती है, गिरेबान पे बैठ के तमाचा मारती है, तो पहले से रेडी होके जाओ तो अच्छा रहेगा। मैं बहुत क्या बोल सकता हूँ। थैंक यू। सोशल मैसेज देने की कोशिश की है? सोशल मैसेज मेरे हिसाब से एक बड़ा बहुत बड़ा सोशल मैसेज मुझे मिल रहा है फिल्म देख के, सोशल से तो दूर ही रहना। अब वो आप देख लो, वो आपके लिए क्या सरप्राइज है वो मैं नहीं बता सकता, आपको देखनी पड़ेगी। बहरहाल ये हुआ था कि पहली एनएसडी के बाद फार्म हाउस में करके ने मेरे को बोला था कि सर आपकी एनएसडी देखी ना ना मैं ना सेक्स में धोखा ही धोखा। मैंने कहा राइट। वनिता सवाल ये था कि जब ये फिल्म आपको ऑफर हुई उसके बाद से क्या बदलाव आया आपके, चाहे फ्रेंड सर्कल की बात करो फैमिली की बात करो, कितना चेंजेस आया उनके, वो चाहे एक रिलेशन की बात करो या किस तरह की प्रतिक्रिया आपको मिल रही फिल्म ऑफर होने के बाद? पहले तो मैंने ये न्यूज कभी किसी को रिवील नहीं की थी अंटिल नाउ, तो आई फील लाइक चेंज आया है एक तरीके से कि अचानक से आई एम मोर ऑफ अ रियल पर्सन एंड माय रियलिटी मैटर्स ऑल ऑफ अ सडन, यू नो। पर पहले जो लोग मेरे से अवे थे, यू नो, जिनके साथ मेरा अनबन हुआ है किसी भी तरीके से, व्हिच दे डोंट अप्रूव माय आइडेंटिटी इन अ वे, आई हैव बिकम समवन हु वर्थ रिस्पेक्ट, यू नो, अचानक से मेरा एग्जिस्टेंस रियल हो गया है सबकी नजरों में। तो आई थिंक दैट ब्रिंग्स अ ह्यूज चेंज इन द वे आई, it's on me how much I believe in them, because sir keeps on mentioning I'll not believe any of them, which I'll keep that in mind. But film mein bhi LSD ho raha hai, life mein bhi LSD ho raha hai. Yeah, so that's just a huge change that I've seen in my life to this point. But
किस तरह के मैसेजेस, चाहे आप फ्रेंड सर्कल की बात करूं या फैमिली की बात करूं, किस तरह के आ रहे हैं आपको, वो प्रैक्टिकल बात कर रहा हूं। इट्स इनक्रेडिबल, मेरी मम्मी हमेशा स्टेटस डालते हैं मेरी वीडियोस का, और मुझसे ज्यादा आई थिंक मेरी मम्मी को मैसेजेस आते हैं, इतने ज्यादा बच्चे ने बहुत अच्छे नंबर कमाए हैं, बहुत अच्छे कर रहे हैं, बड़ी अच्छी फॉलोइंग है, ये वाले वीडियो की बहुत अच्छी फॉलोइंग है। हाँ, तो इतना इनक्रेडिबल मेरी मम्मी को कुछ देखना मेरे लिए बहुत अच्छा रहा है, यू नो मेरा सबसे विनिंग मोमेंट है सोशल मीडिया पे, तो जब से पोस्ट डाला है अभी तक कमेंट आ रहे हैं, सो आई एम जस्ट बॉम्बार्डेड विद दिस अमेजिंग मैसेजेस, बट टू सी माय मॉम आल्सो टू बी प्राउड ऑफ मी, यू नो दैट्स माय ड्रीम, बिकॉज़ आई माय होल लाइफ आई फेल लाइक आई एम काइंड ऑफ अशेम्ड पर्सन, माय पेरेंट्स शुड बी अशेम्ड, दे कांट गो टू द सोसाइटी, यू नो दे कांट गो टू द पेरेंट्स बिकॉज़ दे हैव टू आंसर अबाउट सो मेनी थिंग्स, and you know like because of me they have to face all these things, and now I have reached a moment where my mom is proud of me, so I think it's a, I can't even comprehend what I'm feeling, so aap abhinav se puchiye usko kya message aaya. hello hi, this is Pawan Sagar from the Filmit on here, you guys. My question is for Deepak sir. Sir, jis tarike se trailer mein dikhaya jaye ki unity, ye sari cheeze dikhai jaye, थोड़ी बहुत मतलब बोल्ड चीजें दिखाई जा रही है ट्रेलर में, मुझे आपसे जानना है कि कितना चैलेंजिंग रहता है टू शो टू प्रेजेंट दिस सच टाइप ऑफ कंटेंट्स टुवर्ड्स द ऑडियंसेस, एंड मैं आपसे जानना चाहूंगा कि ये बोल्ड स्टेटमेंट के लिए आपको क्या क्या प्रयास करना पड़ा है. पहली बात तो सेंसर के हिसाब से फिल्म बनानी पड़ती है, दूसरी बात सेंसरशिप करनी पड़ती है, और फिल्म बनने के बाद सेंसर की तरफ से आपके फिल्मों के लिए क्या रिस्पॉन्स रहता है मूवी में. मैंने भी बताया सेंसर ने कोई चेंजेस ऐसे कुछ नहीं चेंजेस मांगे, हमने एडल्ट सर्टिफिकेट की याचिका दी थी तो उन्होंने हमें गालियां, माँ बहन की जो गालियां हैं उनको म्यूट करने को कहा, तो मैंने कहा क्या मैं बाप की गाली दे सकता हूँ, उन्होंने कहा नहीं आप माँ बाप बहन तीनों को गालियों से अलग रखें, तो मुझे बाकी किस्म की गालियों का मोहताज होना पड़ा, उतना ही हुआ. और उसके बाद जो भी तो मतलब संपूर्ण नग्नता के जो सीन्स थे उनको ब्लर आउट करना पड़ा, पूरे न्यूड सीन्स को सेंसर की तरफ से बस यही, और हमें पता था यही होगा और हम तैयार होकर गए थे क्योंकि एडल्ट सर्टिफिकेट फिल्म थी, और बहुत ही स्मूथ गया सेंसर का प्रोसेस, और लगा कि कुछ सोच समझ के वो फिल्म को देख रहे हैं और सोच समझ के उन्होंने फिल्म को सर्टिफिकेशन दिया, तो ये मेरे लिए एक बहुत ही सुखद एक सरप्राइज रहा. बाकी प्रयास इस फिल्म को बोल्ड बनाने के लिए प्रयास करने की क्या कोशिश करी गई वो मुझे पता नहीं, क्योंकि कहानी जैसी थी जो कहानी हमने लिखी वैसे ही शूट की, तो उससे ज्यादा कुछ करना नहीं पड़ा, क्योंकि कहानियों में आप इसे बोल्डनेस कह रहे हैं वो बेसिक कथानक कहानियों में ही था. Right now I'm really out of words. I just want my craft to speak for me, and that would be really enough for me. Thank you. Any other questions? So सवाल ये था कि क्या कभी आपका सपना रहा है स्टैंड अप कॉमेडियन बनने का, या डायरेक्टर नहीं होते तो आप स्टैंड अप कॉमेडियन बनते? अभी आप कह रहे हैं तो सोचना पड़ेगा, क्योंकि यहाँ से तो कमाई कम हो रही है कुछ जैसों की. जी जी, बहुत सारे गाने हैं इसमें, टोनी कक्कड़ का गाना है कम से कम, इसमें स्नेहा खनवर का गाना है कंदी ताल, इसमें जुबिन नौटियाल का गाना है गुलाबी गुलाबी आंखें, इसमें एक और गाना है जो टाइटल सॉन्ग है लव सेक्स और धोखा जो मेरा बहुत प्यारा है, और गाने तो काफी हैं इंटरेस्टिंग. मोहम्मद रफी का गाना है, बोल दिया क्या? जी जी, गुलाबी आते तो मोहम्मद रफी का गाना है, वो भी दिया क्या? नहीं जी नहीं जी, मोहम्मद रफी को नहीं दिया, मैंने उसको छोड़ दिया. Okay, thank you so much. I think we have the other supporting cast of the film of LSD2 as well. So I would like to call all of them on stage with a huge round of applause, everyone. Give it up for the cast of LSD2. I just want to know how are you guys feeling with the response? Manoj,
तू भी आ जा ऊपर फोटो करेंगे ऊपर से बात I am very very excited it's been more than a decade for me personally as an actor in this industry and it's my first film so you can actually understand the butterflies in my stomach I can't talk for the rest of them but I'm really excited I mean main bol bhi nahi hu to mere lips shiver karte hain that excited I am Hi guys, so the usual nervous, excited, also a little clueless about how this goes, but let's see and actually I've done journalism so when I see you guys I relate to it because I've been on that side and it's really really excited to be here and yeah I'm happy. Hi guys, I think it was nervous, mere liye thoda, I think I'm calm, matlab I'm ready for the movie and I'm ready to enjoy this film. Yeah. Give it up for the entire team of LSD to everyone. 19 April, एक हफ्ते बाद सिनेमा में जाके देखनी है यही एक्साइटमेंट यही सीटियां वहां भी मारना Thank you so much guys for being here. We'll do the quick photo up for the media. Thank you.